रात के 11:45 बजे आरव लास्ट मेट्रो पकड़कर घर लौट रहा था। कंपार्टमेंट बिल्कुल खाली था। मेट्रो के एक कोने से सडनली एक नोटिफिकेशन साउंड आई, लेकिन आरव के पास फ़ोन साइलेंट पे था। उसने सीट बदल ली, पर फिर भी वही आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई और साथ में हो। अचानक उसने देखा, सामने के ग्लास में दो रिफ्लेक्शंस दिख रहे थे, एक उसका और एक किसी और का जो उसके बिल्कुल पीछे था। धड़कते दिल के साथ उसने पलट के देखा। कंपार्टमेंट बिल्कुल खाली था। स्क्रीन पे एक अनाउंसमेंट आई, नेक्स्ट स्टेशन टर्मिनस, ऑल पैसेंजर्स प्लीज एग्जिट। लेकिन वो तो अपना स्टेशन क्रॉस कर चुका था। ग्लास के रिफ्लेक्शन में अब वो अननोन फिगर धीरे धीरे मुस्कुरा रहा था और उसकी ब्लैक आईज सीधा आरव पे टिकी हुई थी। लाइट्स फ्लिकर हुई और एक सेकंड के लिए वो आदमी रिफ्लेक्शन से निकलकर उसके सामने खड़ा था। मेट्रो के रुकते ही डोर्स खुले, पर कंपार्टमेंट बिल्कुल खाली था। अगली सुबह न्यूज में आया, लास्ट नाइट एन एम्प्टी मेट्रो रीच्ड द टर्मिनस with all lights off. CCTV footage showed a boy sitting inside, but his reflection wasn't alone.